व्हाट्सअप गाइस, होम इलेक्ट्रॉनिक्स की और एक न्यू वीडियो में आप सबका स्वागत है। तो आज इसकी बैटरी चेंज करने वाला हूँ मैं। इसकी चार्ज होल्डिंग कैपेसिटी कम हो गई है। वैसे इसको टॉर्च को मैंने ऑनलाइन ख़रीदा था 500 रुपये में। इसमें एक ट्यूब है, वैसे तो ये ट्यूब नहीं है, इसके अंदर एलईडी लगा हुआ है और सामने का जो मेन एलईडी है वो 55 वाट का है। तो इसका आज हम बैटरी चेंज करने वाले हैं और ये है वो बैटरी। इसको मैंने ऑफलाइन ख़रीदा क्योंकि ऑनलाइन वाले तो बहुत ज़्यादा पैसे मांग रहे थे, करीब 250 रुपये। ये 4 वोल्ट का है और ये मेरे को ऑफलाइन पड़ा 180 रुपीज़ का। चलिए पहले इसको खोलना पड़ेगा। खोलने के लिए इसमें स्क्रूज दिएगा, पास स्क्रूज तो होंगे ही, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे और यहाँ पे। तो चलिए मैं इसको पहले खोल लेता हूँ। सो गाइस, इसको मैंने खोल लिया है। ये देख सकते हो इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं है, बैटरी है, एक चार्जर है और एलईडी है बस। और जिस बात का डर था मुझे वही हुआ। मैंने जो बैटरी लेके आया हूँ ये इससे बड़ा है, 1-2 सेंटीमीटर बड़ा है। ये यहाँ पे फिट नहीं होगा। तो अभी जुगाड़ लगाना पड़ेगा इसको यहाँ फिट करने के लिए। आप लोग देख सकते हो ये बहुत बड़ा है। देख लेते हैं चार्जर में कुछ प्रॉब्लम है कि नहीं। तो चार्जर ठीक है, बिल्कुल सही, चार्जर में सब सही है, एलईडी भी सही है। ये देखिए ये 55 वाट का है लेज़र। ये रहा उसका ट्यूब। असल में वो ट्यूब नहीं है, वो एलईडी ही है, बस ट्यूब का शेप बना हुआ है। तो गाइस, मैंने बैटरी लगा दिया है, लेकिन उसके लिए मुझे टॉर्च की बॉडी काटनी पड़ी थोड़ी सी। कोई बात नहीं, लेकिन बैटरी एकदम फिट हो गई है। मैंने फेविक्विक लगा दिया है। तो इसकी टर्मिनल पे मैंने सेलो टेप लगा दिया है, क्योंकि अब देख सकते हो ये जो एलईडी है उसके साथ टच हो रही है। अगर फेविक्विक सेलो टेप नहीं लगाता तो वो लग जाती। तो कुछ इस तरह से मैंने काटा है इसकी बॉडी को, ताकि बैटरी जो है वो प्रॉपर फिट हो सके। इसको ब्लेड से काटा है क्योंकि यार मेरी सोल्डरिंग आयरन ख़राब हो चुका है, तो मैंने ब्लेड से इसको काट दिया है। उस साइड में भी काट दिया है। तो चलिए अब देखते हैं जला के कि टॉर्च ग्लो होती है कि नहीं, मतलब एलईडी ग्लो करती है कि नहीं। देखिए इसका दोनों मोड काम कर रही है, देखिए। तो चलिए मैं इसको पहले सेट कर लेता हूँ। सो गाइस, मैंने इसको सेट कर लिया है, एकदम प्रॉपर सेट हुई है। ये देख सकते हैं इसका कंपनी रॉकलाइट RL। ये है इसका ट्यूब, देखिए ये इसका ट्यूब
ये ब्लिंकर। तो चलिए अभी अंधेरे में जगह टेस्ट करते हैं। तो ये देखिए बहुत दूर तक जाती है वैसे तो। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और मैं मिलता हूँ